इस वक्त का बड़ा मामला सामने आ रहा है जहाँ बरबड़ा पर हो रही है भारी बारिश और उसी दिन बेरोजगार डिमिट्री और एडम गए थे सब्जी मंडी सब्जी बेचने। तो बारिश आते ही दोनों जल्दी जल्दी अपना अपना सब्जी कवर करने लगे प्लास्टिक से। अगला बड़ा मामला सामने आ रहा है जहाँ गरीना के ऑफिस में पानी खत्म हो गया था तो गरीना ने भेजा सभी कैरेक्टर्स को पानी भरने। फ्री फायर के कैरेक्टर्स ने पहली बार देखा हैंडपंप तो सोचने लगे कैसे पानी भरे। बहुत ज्यादा सोचने के बाद चले गए सभी घर। बोले इससे अच्छा तो मैं रैंक पुश कर लेता। अगला बड़ा मामला सामने आया जहाँ पहाड़ों का राजा सुअर झूला झूलता हुआ नजर आया जंगल में। तभी अचानक रस्सी टूटी और गिरा मुंह के बल और उठते ही बोला मैं हूँ पहाड़ों का देवता। तो देखिए किस कदर दुल्हन हुई मंडप से फरार। जहाँ सूत्रों से खबर आ रही है कि लड़के वालों ने मांगा दहेज में वेंडिंग मशीन, इसीलिए महिला मंडप से भागी वेंडिंग मशीन चोरी करने।